गुरुवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पटना सिटी के नारायणी कन्या उच्च विद्यालय के 119वें स्थापना दिवस पर गए थे। नीतीश ने 119वें स्थापना दिवस की शुरुआत की और बालिकाओं के सामने भाषण देने लगे। तभी एक दिलचस्प नज़ारा देखने को मिला। नीतीश कुमार के सुरक्षा में तैनात मजिस्ट्रेट सोते हुए पाए गए। ये कुछ सेकेंडों की बात नहीं थी, ये झपकी नहीं थी, बल्कि खराटेदार नींद नजर आ रही थी। नीतीश कुमार के सुरक्षा में तैनात मजिस्ट्रेट बुरी तरीके से थके हुए लग रहे थे और मज़े की नींद ले रहे थे। जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं, इस वीडियो में देख सकते हैं कि मजिस्ट्रेट साहब कितने आराम से सो रहे हैं और इधर नीतीश कुमार बालिकाओं के सामने भाषण दे रहे हैं। देखिए नीतीश जी, आप जिन सुरक्षा व्यवस्था की बात करते हैं, आप जिन बड़ी बड़ी उपलब्धियों की बात करते हैं, जनता के सुरक्षा की बात करते हैं, वहाँ आपके सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हो रही है। आपके सुरक्षा में तैनात मजिस्ट्रेट उमेश सिंह सोते हुए नज़र आ रहे हैं। जब आपकी सुरक्षा में ही इतनी बड़ी चूक हो सकती है तो आम जनता फिर अपनी सुरक्षा की गारंटी कैसे ले सकती है? आम जनता को आप उसके सुरक्षा की गारंटी कैसे दे सकते हैं? गाड़ी हर तरह से जो ये सब हो रहा है धीरे धीरे वन शॉप ऑल सॉल्यूशन मोबाइल हैबिटेट, पानी टंकी चौक, मिठनपुरा, मुजफ्फरपुर। नमस्कार, मैं हूं रवि किशन। आप मुझे देख रहे हैं मुजफ्फरपुर लाइव नाव पर। देखते रहिए सारी खबरों के लिए मुजफ्फरपुर लाइव, आपके दिल में, आपकी आंखों में।